और आपके ब्लूटूथ का पोर्ट दे रखा है और आईओ शीट लगी हुई आती है। फुल एटीएस मदरबोर्ड है, अच्छा मदरबोर्ड आता है बजट के हिसाब से। और उसके साथ साथ ये देखिए वाली थर्मलटेक टफ रैम Z1 RGB, ये देखिए ये रही। और उसके साथ साथ ये रही इसकी NVMe और ये रहा हमारा 12600 का प्रोसेसर। ये लिक्विड कूलर अंकित लगा रहा पेज वेज। ये हमारा रखा है आपके क्या बोलते हैं किसको, इंग्लिश से क्या बोलते हैं हम लोग? जीपीयू। अबे यार मैं पता ही नहीं कर यार, क्या करे भाई, हमको भाई जाहिल जपट है यार हम लोग यार, हमको ही पता चल ही गया एकदम जाहिल जपट है यार एकदम यार। अब ये बताइए तुमने 15 साल क्या किया साले ये बताओ। नहीं ये जब से तुम्हारा कोरोना आया है और माइनिंग हुई है तब से हमको पता चल गया ये जीपीयू कहते हैं इसका। एक भाई तो आप टाइमलैप्स एंजॉय करो, टाइमलैप्स में सारा बंडल बनेगा आपके सामने।